हेलो फ्रेंड्स। सो आज की इस वीडियो में मैं लग्जर मैजिक कलर्स की अनबॉक्सिंग करूँगा। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी मैं ये पैकेट खोल रहा हूँ और इसके अंदर स्केच पेन्स है, कुछ 8 स्केच पेन्स हैं, जिनमें से मैं आपको बताऊँगा कि ये मैजिक कलर्स क्यों हैं। और इस पैकेट के अंदर स्केच के साथ साथ कुछ पिक्चर्स भी मिलती है, जैसे इसमें 3 पिक्चर्स मिली है। तो पहली पिक्चर में हमें ये कैसल पूरा करके इसके अंदर कलर करने होता है, एंड सेकंड पिक्चर में हमें इस पिक्चर में हमें एस्ट्रोनॉट को प्लेनेट तक पहुंचाना होता है। और इस पिक्चर में हमें कुछ जानवर की ड्राइंग है, इनमें हमें कलर करने होते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कि ये स्केच पेन्स को मैजिक कलर्स क्यों कहा जाता है। तो दोस्तों ये कुल मिला के 8 स्केच पेन्स है, जिसमें सिर्फ 7 स्केच पेन्स और एक मैजिक कलर चेंजिंग है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे 7 कलर्स है और उनके चेंजिंग कलर्स उनके बीच में है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा ड्रॉ करके इस पेपर पे। तो अभी मैं इनमें से कोई भी एक स्केच पेन लूँगा, जैसे कि, लेकिन इस वाइट को छोड़ के, क्योंकि मैं बाद में बताऊँगा इसका यूज़ क्या है। तो अभी के लिए मैं ये ग्रीन कलर का स्केच पेन्स लूँगा और इसको मैं इस पे शेडिंग करूँगा इस वाइट शीट ऑफ पेपर पे। तो आप सबको दिखाने के लिए मैं थोड़ी लंबी लाइन खींचूँगा ताकि आप सब अच्छे से देख सको। तो इतनी मेरे ख्याल से काफ़ी है। तो अब मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये देखिए, ये हो गया वो कलर। तो अब मैं बताऊंगा कि ये वाइट कलर किस काम का है। तो ये वाइट कलर जो है बेसिकली एक कलर चेंजिंग स्केच है, जो कि इन सब कलर्स को चेंज कर देता है। और इस पर लिखा भी हुआ है नीचे नीचे कलर चेंजर पेन। सो दोस्तों अब मैं इसको इस ग्रीन कलर के ऊपर चलाऊंगा और आप देखिएगा इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, आपको यहीं से थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा। देखिए ये येलो हो चुका है। सो अभी मैं आपको एक और एग्जांपल दूंगा। तो अब की बार मैं चूज़ करूँगा एक ब्लैक। तो अब मैं जो है ये ब्लैक कलर से शेडिंग करूँगा। सो शुरू करता हूँ मैं। सो ये आई थिंक इतना काफ़ी है। तो अब मैं दोबारा वो कलर चेंजिंग पेन उठाऊँगा। तो देखिए ब्लैक कलर है पूरा। तब मैं ये कलर चेंजिंग पेन से इसको शेड करके देखिएगा, इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, आपको यहीं से कुछ थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा। सो दोस्तों ये देखिए रेड कलर में चेंज हो चुका है। तो दोस्तों ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कलर है। अगर आपको ये चाहिए तो 500 ग्राम हॉर्लिक्स का पैकेट लीजिए और ये जी जाइए। सो दोस्तों वेट फॉर द न्यू वीडियो।